ये वेबसाइट आपको फ्री में वॉइस जनरेट करके देगी। तो चलिए इस वेबसाइट के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। अगर आपको एआई से जनरेट करवाना है वीडियो, यानी अपनी वीडियो नहीं देना, जैसे कि आप किसी भी तरह की वीडियो बनाते हो उसमें एआई वीडियो का यूज़ करना चाहते हो, तो चलिए फटाफट से, बिल्कुल एकदम फ्री है। और आप इससे कैसे वॉइस जनरेट करवाओगे वो भी चुटकियों में, सिर्फ 2 मिनट के अंदर आपको सिर्फ कहानी देनी है। सारी डिटेल मैं आपको चलिए वहीं पर बताने वाली है, तो वीडियो को स्किप नहीं करना है। चलिए तो हम वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। आपको गूगल को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च करेंगे यहाँ पर PTSMV3, ठीक है। यहाँ पर आपको ये नाम लिख देना है। उसके बाद ये फर्स्ट वाली जो वेबसाइट है ये उस पर टैप कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस आएगा, ये एआई और ये यहाँ पर कर देंगे वीडियोस, ठीक है। अब ये जो बॉक्स दिख रहा है आपको, यहाँ पर आपको ये टेक्स्ट, यहाँ पर आपको एक स्टोरी यहाँ पर डालनी है, ठीक है। चलिए मैं बता देती हूँ। हम आ जाते हैं इधर चैट जीपीटी पे। चैट जीपीटी से मैंने देखिए यहाँ पे एक स्टोरी लिखवाई थी, एक राजा रानी की छोटी सी कहानी, ठीक है। आप चैट जीपीटी से जैसी चाहे वैसी कहानी अपने अकॉर्डिंग लिखवा सकते हो, ठीक है। आ जाइए, कॉपी कर लिया मैंने। कॉपी करने के बाद उसको मैं यहाँ पे कर दूंगी पेस्ट, ठीक है। पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए ये मेल फीमेल, आपको किसकी वॉइस चाहिए, मेल या फीमेल, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी में फीमेल की है। आप मेल की करना चाहते तो कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, अगर आपको चाहिए तो यहाँ से वॉइस को आप या तो स्लो भी कर सकते हैं या फास्ट भी कर सकते हैं, यहाँ अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज आप कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए हम यहाँ से क्या करेंगे, ये वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, इससे हम कर देंगे डन। राजा और रानी की छोटी सी कहानी। एक समय की बात है, एक सुंदर राज्य में राजा वीरेंद्र और रानी अनन्या रहते थे। दोनों अपनी प्रजा से धन्यवाद दिया। राजा मुस्कुराकर बोले। अब यहाँ से मैंने कर दिया स्टॉप। अगर आपको चाहिए ये वॉइस के हम डाउनलोड करें तो यहाँ पर ये डाउनलोड का ये देखिए ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप टैप करेंगे ना तो ये डाउनलोड भी हो जाएगा, ठीक है ना। तो जानकारी वीडियो की कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा।